स्कोलोसिस है ये पेशेंट को। जेड टाइप में भी आता है। अभी हम इसका सर्वाइकल चेक करने जा रहे हैं। देखिए, आप देख सकते हैं कि कैसा डॉर्सल पूरा अंदर की तरफ गया हुआ है और कर्वेचर है स्पाइन, इसका टेढ़ापन है। स्कोलोसिस का मीनिंग ये है कि जिसमें स्पाइन टेढ़ा हो जाता है। तो ये पेशेंट जो है स्कोलोसिस का है। ये बीमारी का बहुत कम लोगों को पता होता है, लेकिन आप देख सकते हैं कैसा टेढ़ापन है। ये पेशेंट गिरने के बाद ग्रोइंग एज में पेशेंट को ये प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ था। 3-4 साल से पेशेंट प्रॉब्लम में सफ़र कर रहा है। लंबर में भी हल्का सा स्कोलोसिस है, टेढ़ापन है। पेशेंट बता रहा है